हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अनबॉक्सिंग की वीडियो दिखाऊंगी जो मैंने कुछ प्रोडक्ट्स की दिवाली पे शॉपिंग की थी, जैसे कि आप इंट्रो में देख सकते हो। और ये हमारे आगे प्रोडक्ट्स जिनकी अब हम शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग करना। ये सबसे पहला प्रोडक्ट ले लेते हैं हम और देखते हैं इसमें क्या है। काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स मिले हैं मुझे। ये मैंने ऑनलाइन सारे मंगवाए थे, ऑफलाइन भी चेक किए थे, लेकिन वहाँ अच्छे नहीं मिल पा रहे थे। ये काफ़ी अच्छा सिल्वर मेटलिक डिज़ाइन है, बहुत अच्छा लग रहा है। ये मैंने ऑफलाइन चेक किया था पर नहीं मिला, इसलिए ये काफ़ी अच्छा है। पूरा मेटल का है और गोल्डन पॉलिश है इसमें। ये हमारा नेक्स्ट है डिनर सेट। ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा और अच्छी डील में पड़ गया, इसलिए मैंने ये लिया। और ये कोई मुझे 3000 का पड़ा। अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देख सकते हो शुरू में ये स्मॉल बॉल्स कुछ, ये काफ़ी अच्छा है। इसका मटेरियल काफ़ी अच्छा था, बहुत हैवी प्लेट्स थी, बिल्कुल एकदम यूनिक सी रॉयल लुक, देखने भी अच्छी लग रही है। इन्हें टूटने का बहुत डर है, पर पैकिंग इनकी बहुत अच्छे से हुई है, जो अच्छे से पहुंची है मेरे पास। ये 36 पीस का सेट है, जिसमें स्मॉल बाउल 6 है और बड़ी भी 6 है, और एक राइस ट्रे है और जिसमें 6 छोटी प्लेट्स है और 6 बड़ी है, और 6 स्पून और 2 सर्विंग बाउल और 2 साल्ट डिस्पेंसर भी है इसमें। ये देख सकते हैं बिल्कुल यूनिक डिज़ाइन है, और इसका मटेरियल काफ़ी, आप जब हाथ लगाओगे बहुत हैवी सा है। और ये हमारी नेक्स्ट अनबॉक्सिंग आ गई, चेक कर लेते हैं इसमें क्या है। ये मैंने साइड टेबल मंगाया था, साइड टेबल लैंप। ये भी काफ़ी अच्छा आया, इसका जैसे मैंने फ़ोटो में देखा था सेम वैसे ही आया है। और इसके साथ एक बल्ब भी फ्री मिला है, और ये इसका स्टैंड, हम इसको इजीली जॉइंट कर सकते हैं। इसे कोई भी जोड़ सकता है अच्छे से। ये इसके साथ जॉइन करना है इसको, तो काफ़ी अच्छा था। अब नेक्स्ट हमारा प्रोडक्ट है ये हमारी लाइट से। ये हमने वॉल लाइट्स कुछ डेकोरेशन के लिए मंगवाई थी। ये भी काफ़ी अच्छी है, जो लगने के बाद कैसी लगती है वो मैंने इंट्रो में आपको दिखा दी है, आप वहाँ जाके देख सकते हो। ये ऐसे अलग अलग पार्ट्स में हम इनको जॉइन करके लगा सकते हैं, और इनके साथ हमें बल्ब नहीं मिले हैं, जो हमने अलग से मंगवाए हैं, वो भी आगे दिखाऊंगी। और ये लगाने के बाद कुछ ऐसे दिखेंगे आपको। और ये नेक्स्ट है, देख लेते हैं। और ये भी एक हैंगिंग लाइट है, ये भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी, जो मैंने रूम के लिए मंगवाई। ये भी मैंने इंट्रो में दे रखी है। ये तो मुझे ये काफ़ी अच्छी है, ये पूरी मेटालिक की है। कुछ इस तरह से पैक होके आई है, पैकिंग भी इसकी बहुत अच्छी है, और इसको टूटने का बहुत डर था, तो ये अच्छे से पहुंच गई मेरे पास। ये दिखने में काफ़ी बड़ी है, एकदम यूनिक सी एंटीक पीस लग रहा है। आप चाहे तो इसे अमेज़ॉन से ख़रीद सकते हैं। ये कोई मुझे 1800 की पड़ी थी, और इसके साथ भी बल्ब नहीं था, जो मैंने अलग से ख़रीदा।
नेक्स्ट चलते हैं। ये मैंने एक छोटा सा मुझे अच्छा लगा मोटन पिस्टल। ये मुझे बिल्कुल डिफरेंट सा छोटा सा लगा किचन में, जो ज़्यादा जगह भी नहीं कवर करे। कभी छोटे मोटे मसाले हमने इतने होते तो उसके लिए मंगवाया मैंने। और ये हमारी नेक्स्ट अनबॉक्सिंग आ गई। ये मैंने वॉल डेकोर के लिए ली थी, लेकिन इनका साइज़ काफ़ी छोटा था, पर दिखने में बड़ी लग रही थी, बट फिर भी मैंने रख ली। जैसी मैंने एक्सपेक्ट की थी ये वैसी नहीं आई। और नेक्स्ट अनबॉक्सिंग पे चलते हैं। ये इसमें आई थिंक ये भी लाइट्स है। हाँ, ये रेनबो लाइट है जो 7 कलर्स देती है। इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छे से है। और ये नेक्स्ट इसको अनबॉक्सिंग कर देते हैं। ये मैंने सारे प्रोडक्ट्स अमेज़ॉन से मंगवाए हैं। ये मैंने मसाला होल्डर मंगवाया है। ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, इसमें हम बहुत सारे मसाले रख सकते हैं, जो हमें किचन में ढूंढने में आसानी रहेगी। इजली से हम यहाँ से सारे मसाले निकाल सकते हैं। और ये जो रेनबो लाइट थी ये वो है। और ये इंट्रो में दिखाई है लगाने बाद कैसी लगती है। और ये नेक्स्ट मैंने अपने लैपटॉप के लिए रैम मंगवाई थी, जो मुझे ऑफलाइन काफ़ी कॉस्टली पड़ रही थी, इसलिए मैंने ऑनलाइन मंगवाई, जो मुझे काफ़ी अच्छी प्राइस में मिल गई। ये बिल्कुल ओरिजिनल है, मैंने चेक भी किया था इसे। और ये मुझे कोई 5000 की पड़ गई, बट अच्छी थी। और ये मैंने एक छोटा सा जूसर मंगवाया, क्योंकि बड़े जूसर में बहुत मुश्किल होती है उसे धोना हर दिन, जबकि अगर जूस कभी आपको एक गिलास ही बनाना हो या 2 लोगों के लिए बनाना हो, ये बहुत अच्छी रहती है। इजी पोर्टेबल है, आप कहीं ले भी सकते हो इसे। इसलिए मुझे काफ़ी अच्छी लगी। 1-2 गिलास जूस इससे काफ़ी अच्छे से बन सकते हो, और अच्छे से इसको वॉश भी कर सकते हो, ज़्यादा खिलाना भी नहीं पड़ेगा। और ये नेक्स्ट हमारी हैंगिंग लाइट, ये भी मैंने इंट्रो में दे रखी है। और ये ऐसी ये 3 आई है बिल्कुल जॉइंट होके, इनके साथ वायरिंग भी है, हम जितनी मर्जी लंबी रख सकते हैं या जैसे अपने हिसाब से इसे फिट कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ बल्ब नहीं आए, वो भी इसके लिए अलग ही मंगवाने पड़ेंगे। इसको जोड़ने के बाद कैसे दिखती है वो मैं बता चुकी हूँ। और ये नेक्स्ट हमारे फिर आगे नेक्स्ट अनबॉक्सिंग। ये भी इसमें दूसरी है हैंगिंग लाइट्स। पैकिंग इनकी काफ़ी अच्छी है, नहीं तो टूटने का बहुत डर रहता है इन लाइट्स को, लेकिन इन्होंने बहुत अच्छे से पैक किया है। ये भी हमारी टाइप की हैंगिंग लाइट्स ही है, जो मैंने किचन में लगवाई हुई है और इंट्रो में दे दी है लगवाने के बाद कैसी दिखती है। और इन लाइट्स में मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी, इनके साथ बल्ब फ्री थे। और ये इनका मटेरियल मेटल में है और कलर भी अच्छा है और काफ़ी बड़ी बड़ी भी है, इसलिए मैंने मंगवाई थी। ऐसी लाइट्स ऑफलाइन मिलना काफ़ी मुश्किल है, इसलिए मैंने यहाँ से मंगवाई। आप चाहे तो आप भी ऑनलाइन मंगवा सकते हो। ये भी 3 है और इनकी भी वायरिंग हम इजली से एडजस्ट कर सकते हैं। और ये हमारे पास नेक्स्ट अनबॉक्सिंग है।
बल्ब मंगवाए। ये अलग से ये स्मार्ट बल्ब है जो कि एलेक्सा से भी कंट्रोल हो जाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छे हैं, आप जो मर्ज़ी कलर आप चेंज कर सकें इनमें हर कलर आता है। एलेक्सा कंट्रोल बल्ब है। ये दूसरी अनबॉक्सिंग, ये भी हमारे बल्ब ही है। ये स्मार्ट बल्ब नहीं है क्योंकि स्मार्ट बल्ब काफ़ी कॉस्टली होते हैं, इसलिए मैंने ये दूसरे मंगवाए कुछ जो हैंगिंग लाइट्स है उनमें उनके लिए ये। और ये नेक्स्ट हमारी ये हमारे पास नेक्स्ट अनबॉक्सिंग आ गई। ये मैंने वॉल लाइट्स मंगवाई थी, ये भी काफ़ी अच्छी है। 4 पीस मंगवाए थे मैंने। आप देख सकते हो ये भी काफ़ी अच्छे हैं। ये इनको लगवाने के बाद बहुत अच्छे दिखेंगे। इनके अंदर जो बल्ब लगाया मैंने वो लग सकता है, इनके साथ होल्डर फ्री है। इनमें चूड़ीदार बल्ब लगेंगे जो मैं पीछे दिखा चुकी हूँ आपको। आप चाहे तो इनमें स्मार्ट बल्ब भी लगवा सकते हो, एलेक्सा कंट्रोल बल्ब। और ये लास्ट में मैंने वेट मशीन मंगवाई है। ये मुझे काफ़ी अच्छी प्राइस में मिल रही थी इसलिए मैंने मंगवा ली। आप इस मशीन को अपने फ़ोन से भी कंट्रोल कर सकते हो और ये दिखने में भी काफ़ी अच्छी है। इसलिए ये ऑफलाइन काफ़ी कॉस्टली पड़ सकती है आपको, इसलिए मैंने ऑनलाइन अमेज़ॉन से मंगवाई। आप चाहे तो आप भी ये सारे प्रोडक्ट्स ले सकते हो।